الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آغا خان بمقابلہ حاجی بی بی بدنام زمانہ حاجی بی بی کیس کے متعلق آج کی ہماری ایپیسوڈ ایک اسپیشل ایپیسوڈ ہونے والی ہے کیونکہ تمام لوگ تمام آڈینس اس کیس کے متعلق جانتے تو ہیں لیکن اس کی گہرائیوں میں آج تک کوئی نہیں پڑا لمبا ہونے کے باوجود یہ کیس تقریباً 26 سے 27 پیجز پر مشتمل ہے اور اس کی زبان بھی انگلش ہے اس کی وجہ سے کافی لوگوں کو اس کی باریکیوں اور اس کے اتار چڑھاؤ کے بارے میں معلوم نہیں تھا ہماری ٹیم نے اور ہم نے یہ محسوس کیا کہ اس کیس کو آج ڈسکس کیا جائے اسی کے متعلق میری اور رحیم بلوانی بھائی کی ایک مشترکہ کاوش کی بنا پر ہم نے یہ ڈاکیومنٹری ترتیب دی ہے آئیے ملاحظہ کیجئے آج کی ڈاکیومنٹری آغا خان بمقابل حاجی بی بی 1908 میں ممبئی ہائی کورٹ میں ایک عدالتی مقدمہ یعنی کورٹ کیس کی سماعت ہوئی جس کے جج جسٹس رسل تھے یہ ایک بہت ہی عجیب اور غریب کیس تھا اور سماعت تھی جس میں آغا خان جو کہ اسماعیلی جماعت کے خدا ہیں 48 امام بھی ہیں اپنے ہی رشتہ داروں کے ساتھ اپنے مریدین یعنی فالوورز کے دیے ہوئے تحائف ریلیجیس ٹیکسز دسوں اور دوسری کلیکشنز پر الجھ پڑے اور یہ معاملہ اتنا سنگین ہو گیا کہ یہ اس وقت ایک کورٹ کیس کی صورت میں جس کو آج بدنام زمانہ حاجی بی بی کیس کے نام سے جانا جاتا ہے یہ کیس اپنے اندر کئی ساری پیچیدگیوں کے ساتھ ساتھ بہت سارے شاکنگ فیکٹس بھی سامنے لایا یہ مقدمہ بنیادی طور پر آغا خان 1 اور 2 کی پراپرٹیز کی وراثت پر ایک تنازع یعنی ڈسپیوٹ تھا حسن علی شاہ جن کا لقب آغا خان دوم 46 امام رہا ملٹیپل پراپرٹیز اور بہت سارے مالی اثاثے علی شاہ نے اپنے پوتے سر سلطان آغا خان کو وراثت میں دیے تھے مدعیوں یعنی پلانٹیفز کی لسٹ میں حاجی بی بی کا نام تھا جو آغا خان اول کی بیوہ پوتی تھیں اور دوسرے خاندان کے لوگوں نے بھی دولت کے حقوق کا دعویٰ کیا ان کا دعویٰ تھا کہ جو اثاثے یعنی ایسٹس آغا خان دوم نے اپنے پوتے سلطان آغا خان کو دیے جس میں اسماعیلی کھوجوں کی طرف سے نذرانے پراپرٹیز سونے چاندی کی صورت میں دیے گئے ان سب میں اپنے رائٹس کلیم کیے جسٹس رسل کے ذمے جو کہ ایک برٹش جج تھے اس وقت ہندوستان میں کھوجا برادری کے مذہبی اور کلچرل حیثیت کو انالائز کیا مدعیوں نے یہ پلان اور یعنی پلانٹیفز نے یہ موقع اختیار کیا کہ وہ اثنا اشاری شیعہ ہیں اور اسی لحاظ سے ان کا بھی تمام وراثت میں اسی مسلک سے مطابق ہی حصہ ہونا چاہیے لیکن جسٹس رسل نے کھوجوں کے رسم و رواج پر غور کرنے کے بعد یہ نتیجہ نکالا کہ یہ مذہب نہ تو شیعہ ہے نہ ہی مسلمان اور نہ ہی ہندو بلکہ ایک الگ نوعیت کا مذہب ہسٹوریکل بیک گراؤنڈ یعنی تاریخی پس منظر برے صغیر پاک و ہند میں انگریزوں کی آمد سے قبل کھوجے ایک پلورلسٹک یعنی کہ ملٹیپل فیتھ بلیف کے مالک تھے جو اپنے عقیدے کو بیان کرنے کے لیے مختلف قسم کی زبانوں پر ڈپینڈ کرتے تھے اسماعیلی امام اور ان کے مریدین امام جعفر صادق کے بڑے بیٹے اسماعیل بن جعفر صادق کی امامت کے قائل ہیں ممبئی میں ان کے دو بڑے گروہ موجود ہیں بوراز اور خوجاز دونوں کو 13ویں صدی میں ہندوازم سے اسماعیلیزم کی طرف لایا گیا خوجا کمیونٹی اپنے ہندو مذہب کی بنیاد سے مکمل طور پر الگ نہ ہو پائے جہاں پر وہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فضائل بیان کرتے ہیں جبکہ دوسری طرف علی کو وشنو کا اوتار اور ہندو خدا مانتے ہیں اس برادری کا ماننا تھا کہ 11ویں صدی عیسوی میں ملٹیپل نظاری اسماعیلی پیروں اور دائیوں نے ان کو کنورٹ کیا تھا
जिनमें पीर सदरुद्दीन और उनके बेटे पीर हसन कबीरुद्दीन को सबसे ज्यादा बाअसर और कामयाब मिशनरी के तौर पर देखा जाता है। इन पीरों की तालीमात के मजमुए यानी लिटरेचर को सतपंथ यानी हकीकी रास्ता कहा जाता है। इस गुरुओं ने खुद को इस्माइली मुसलमान यानी इस्माइली मुसलमान या यहाँ तक के हिंदू के तौर पर भी आइडेंटिफाई नहीं करवाया, बल्कि तीनों मज़हबों को मिलाकर एक नए अकीदों को फार्मूले के तौर पर पेश किया। मिसाल के तौर पर सतपंथ अकीदे में मगरिब में रहने वाले आगा खान को एक सच्चा रहनुमा, निजारी इमाम और विष्णु का दसवां अवतार समझा जाता था। इस दिलचस्प अनबिलीवेबल अकीदे ने बरतानिया में रहने वाले लोगों को चकरा कर रख दिया, जबकि अपनी ही कम्युनिटी में अंदरूनी उलझने पैदा कर दी। अलमौत के दौर से निजारी इमाम ईरान के अंदर आबाद हो चुके थे और उसी वक्त से ही इनके पैरोकार जो कि पाको हिंद बरे सगीर में रहते थे अपने इमामों को मजहबी नजराना पेश किया करते थे, लेकिन इन्हीं इमामों ने सतपंथ को इस्माइली निजारी इस्टेब्लिश करने पर और अपनी कम्युनिटी को मुत्तहद यानी यूनाइट रखने में कम फोकस किया। आगा खान भी इसी तरह फारस में पैदा हुआ था, लेकिन हुकुमरान काजार अली शाह की हुकूमत से टकराव के बाद 1841 यानी 1841 में ईरान से भागने पर मजबूर हो गया। आइए इस पूरे कोर्ट केस की प्रोसीडिंग पर नजर डालते हैं, जहां पर जज रसल को ये एस्टैब्लिश करना था कि खोजों के दिए हुए नजराने और तहाइफ पर इमाम का हक है या उनके पूरे खानदान का। आर्ग्यूमेंट्स एंड एविडेंस में पेश होता है पहला सवाल, रिलीजियस ऑफरिंग्स देने की वजूहत क्या हैं। मुद्दई यानी प्लेंटिफ ने यह पॉइंट रेज किया कि खोजा ब्रादरी की तरफ से दी गई रिलीजियस ऑफरिंग्स का मकसद मौजूदा इमाम और उसके खानदान के साथ अकीदत का इजहार करना था। खोजों का यह अकीदा था कि उनका इमाम और उनका खानदान आले नबी औलादे अली हैं और इन्हीं तमाम मजहबी तहाइफ पर उनका भी उतना ही हक है जितना कि उनके इमाम का। इस दलील का सबूत उन्होंने इस तरह दिया कि आगा खान किसी भी मजहबी तकरीब में अकेले शामिल नहीं होते, बल्कि तमाम रिश्तेदार अहले खाना के साथ शामिल हुआ करते थे, जहां मुरीद उनको चढ़ावे चढ़ाते थे। इस बात को डिफेंड करने के लिए आगा खान ने अपने वजीर कासिम इस्माइल को सामने किया, जिसने इस बात पर जोर डाला कि इमाम ही असल में अली का नजूल है। इसके अलावा उसने कुरानी आयात से जंग में हासिल होने वाले माले गनीमत के हवाले दिए, ना कि खोजे के मजहबी चढ़ावों के। मुख्तलिफ गवाहों ने यह बात भी नोट की कि वो आगा खान के खानदान वालों के बारे में कुछ भी नहीं जानते थे, यानी आगा खान ने सोची समझी साजिश के तहत अपने करीबी रिश्तेदारों को पर्दे में रखा था। नोट, गौरतलब बात यह है कि अब जज रसल को यह एस्टैब्लिश करना था कि खोजे अपने नजराने सिर्फ इमाम को देते हैं या उनके खानदान को भी। इसके लिए जज रसल को इस मामले की तह में जाना पड़ा कि असल में खोजों का मजहब क्या है। खोजों की विरासत और उनका मजहब। अगर से आगा खान केस से ये नतीजा निकला था कि खोजे शिया हैं, लेकिन ये वाजे नहीं थे कि वो किस अकीदे पर अमल करते हैं। हाजी बीबी और उनके वकील ने इस बात पर जोर डाला कि इमाम और खोजे हमेशा से ही इस्नाशारी 12 इमामी रहे हैं और इसी कानून विरासत के मुताबिक इनका भी आगा खान अव्वल की प्रॉपर्टीज़ में हिस्सा है। सबूत के तौर पर हाजी बीबी ने हवाला दिया कि बहैसियत वारिस उन्होंने उनके बाकी रिश्तेदारों ने ख़ानदानी जागीर पर रिहाइश के बावजूद किराया कभी नहीं दिया और इस्लामिक कानून के तहत रिहाइश गाहें अलाउंसेस ज़रूरियात और आसाइशों का इस्तेमाल किया। मुरीदों का भी यही दावा था कि आगा खान अव्वल 1881 में इंतकाल कर गए,
और अपनी जायदाद को अपनी तीन बेवाओं में और तीन बेटों में इस्लामिक कानून के मुताबिक तकसीम कर गए। बेटों के नामों में अली शाह, आगा जंगी शाह और अकबर शाह शामिल हैं और बेटियों की लिस्ट में बीबी साहिब, बीबी गौहर और बीबी ताजमा शामिल हैं। इन तमाम वारिसीन का ये दावा था कि खानदानी जागीर में 24वें हिस्से में उनकी विरासत है और तीनों बेटियों को भी इसी जायदाद का 36वां हिस्सा इस्लामिक कानून के तहत मिलना चाहिए। इस लिहाज से मुद्दईयों का अनडिवाइडेड शेयर पूरी जागीर में 144वां है, यानी कि 144th है। मुद्दईयों की तरफ से आगा खान पर एक और इल्जाम था कि वो हसन शाह और जंगी शाह के कत्ल में मुलविस थे। हसन शाह और जंगी शाह का कत्ल, हाजी बीबी और उनके रिश्तेदारों का ये मौकिफ था कि हसन शाह और जंगी शाह के कत्ल तब हुआ जब खानदान के अंदर इसी विरासत के मामलात पर तनाजे यानी झगड़े शुरू हुए और सुल्तान आगा खान का तफ्तीश के लिए तैयार ना होना एक बहुत बड़ा सवाल पैदा करता था, जबकि डिफेंस का ये कहना था कि आगा खान किसी भी कत्ल में के वक्त शहर में मौजूद नहीं थे। सुल्तान आगा खान ने यह भी मौकफ इख्तियार किया कि जंगी शाह की बेटी से शादी के मौके पर उनके अपने ससुर से किसी भी किस्म के इख्तलाफात नहीं थे। दोनों तरफ के दलाइल बहुत मजबूत थे। इसी बिना पर जस्टिस रसल ने आगा खान सुल्तान मोहम्मद शाह और उनके वकील को हुक्म दिया कि वो मजीद वजाहतें पेश करें। 1896 में जद्दा में कत्ल होने वाले जंगी शाह और उनके भाई शाह अब्बास का नाम सुल्तान आगा खान के साथ जोड़ा गया। आगा जंगी शाह और उनके बेटे इस्लामी तरीका हज अदा करने की गर्ज से सफर पर निकले हुए थे। याद रहे कि अगर ये आगा खान के मुरीद होते यानी इस्माइली होते तो बैतुल्ला का हज करने ना निकलते। ये इस बात की दलील है कि आगा खान के घर वाले इस्माइली नहीं थे बल्कि शिया इसनाशारी थे। यहाँ पर यह बात भी करना जरूरी है कि आगा खान सुल्तान मोहम्मद शाह की अपनी बेगम यानी तीसरी बीवी माता सलामत उम्मे हबीबा भी हज कर चुकी हैं और ऑडियंस अंदाजा लगा सकते हैं कि इन तमाम मामलात की उलझन का क्या क्या रहेगा। 2 साल के बाद आगा जंगी शाह की बेवा ने सुल्तान मोहम्मद आगा खान को इस कत्ल का जिम्मेदार ठहराया। हाजी बीबी ने उस वक्त लिखवाया कि 2 फिदाई खोजों ने जो आगा खान के फॉलोअर्स थे आगा खान के हुक्म पर मेरे बाप और भाई का कत्ल करवाया। ये तो था हाजी बीबी और उनके खानदान वालों का क्लेम, जिसकी तहकीकात के लिए एक कमीशन बिठाई गई। आइए इस कमीशन की रिपोर्ट को भी एनालाइज करते हैं। इस कमीशन का नाम मांडवी कमीशन था। मांडवी कमीशन का के एक जज एजुलो ने डिफेंडेंट नंबर 1 यानी सुल्तान आगा खान को खत लिखे कि ये मालूम करना बहुत मुश्किल है कि हसन अली शाह ने अपनी जागीर का तायुन यानी असेसमेंट किस कानून के उसूल के मुताबिक किया। इस मसले को हल करने के लिए अब हमें इस मज़हब की दोनों शाखों यानी सुन्नी और शिया का जायज़ा लेना होगा। यानी आगा खान के पैरोकारों की तरफ से पेश करदा तहाइफ और नजराने और असासों का हकदार कौन है, यानी कि जायदाद के बंटवारे के वक्त आगा खान दोम ने दोनों शाखों में से किस शाख के उसूल के मुताबिक विरासत ही तकसीम की। एजग्लो मजीद लिखता है कि इस नतीजे को हासिल करने के लिए मुझे आगा खान के पैरोकारों का अकीदा और बुनियादी तरीका इबादत को समझना होगा। मुद्दई यानी आपके खानदान वालों का ये दावा है कि आप और आपके मुरीद इसनाशारी हैं। मांडवी कमीशन के एक और कमेटी मेंबर ने अपनी रिपोर्ट में बयान किया कि मेरे ख्याल से ये यकीन करना नामुमकिन है कि डिफेंडेंट नंबर 1 यानी सुल्तान आगा खान का मजहब इसनाशारी है और आगा खान दुनिया भर के अपने आगा खानी पैरोकारों से नजराना वसूल करने का हक रखते हैं। उनके मुरीदीन अपने नजराने अपने आगा खान को बहसियत इमाम और विष्णु के 10 अवतार
समझ कर पेश करते हैं। मुद्दईयों का यह बयान कि मौजूदा आगा खान ने आगा जंगी शाह की मौत से 2 साल पहले ही इस नए मजहब को तश्कील देना शुरू कर दिया था। आगा खान ने इस दुआ को, जो कि पिछले 12 साल से कभी तब्दील नहीं हुई, उसको गुजराती और अरबी को मिलाकर एक नई दुआ बनाई, जिसके मुतालिक खानदान के लोगों को इल्म नहीं था। आगा खान के मुताबिक ये गुजराती जबान की इस्माइली दुआ पी सदरदीन ने अपने गिनानों से बनाई थी, जो कि एक साफ झूठ था। आगा खान के कई मुरीद इस बात को अच्छे से जानते थे कि पीर सदरदीन एक सुन्नी दाई थे, ना के इस्माइली। इसके अलावा उन्होंने खोजा बरादरी की इस्माइली दुआ का भी हवाला दिया, जिसके मुताबिक इमाम इस्माइल से लेकर सुल्तान मोहम्मद आगा खान तक तमाम इस्माइली शिया इमामी इस्माइली थे। जस्टिस रसल का बयान इस कमीशन की रिपोर्ट में। जस्टिस रसल ने यह नतीजा हासिल किया कि इस्माइली कम्युनिटीज वाज़े तौर पर शिया इमामी इस्माइली हैं और आगा खान को अपना इमाम समझते हैं। पॉइंट नंबर 1, जज ने यह बात भी बड़ी कलमबंद करवाई कि इस्माइली मुरीद अपने इमाम को बहैसियत आगा खान अपने नजराने पेश नहीं करते, बल्कि अपने नजराने अपने इमाम को अली और विष्णु समझ कर पेश करते हैं और इमाम जैसा चाहे उसके नजरानों को इस्तेमाल कर सकता है। कमीशन ने आखिरकार 26 नवंबर 1906 से लेकर 2 जनवरी 1907 तक इंतजार किया कि कोई आगा खान के इस हाजिर इमाम वाले ओहदे को चैलेंज करे। इसके अलावा दुआ और गिनानों में की गई चेंजेस पर भी सवाल उठाए, जहां अब इस बात का अंदाजा लगाया जा सकता था कि क्या दुआ और गिनान आगा खान के मुरीदीन के अकीदे में शामिल हैं या नहीं। इसका मकसद और इसे किस मकसद के तहत मंडावी कमीशन ने इस्माइली कम्युनिटी के कुछ मेंबरान को गवाही के तौर पर अदालत में बुलवाया। गवाहों के बयानात। विटनेस नंबर 1, कानूनी हुकुम के मुताबिक पहले विटनेस का नाम पोशीदा रखा गया। विटनेस ने गवाही दी कि वो आगा खान को अपना मुर्शिद मानता है और उनकी फैमिली को भी वही मुकाम देता है। विटनेस ने कहा कि वो इस सारे केस के बारे में नहीं जानता, वो अपने नजराने आगा खान को और उनकी फैमिली को दिली अकीदत के बिना पर देता है, और फिर किसी बात से सरोकार नहीं रखता कि इमाम या उसकी फैमिली इसे कहाँ इस्तेमाल करते हैं। विटनेस ने कहा कि ये वो सारे केस के बारे में नहीं जानता था। सवाल करने पर गवाह ने बताया कि वो इसना शारी का मतलब नहीं जानता, लेकिन शिया का मतलब जानता है। उसने ये कहा कि वो 12 इमामों के नाम नहीं जानता और ना ही उन पर यकीन रखता है। उसने आखिर में इस बात पर इख्तिताम किया कि वो एक खोजा है, ना वो इस्माइली है ना वो इसना शारी है, बल्कि उसको इन दोनों के बीच का फर्क ही नहीं मालूम। विटनेस नंबर 2, जाफर माऊजी ने कहा कि मैं नहीं जानता कि इसना शारी ख्वाजा क्या होता है, मैं सिर्फ 12 इमामों पर यकीन करता हूँ, मैं आगा खान 3 को हाजिर इमाम नहीं मानता। मैंने कभी भी इस्माइली दुआ में 48th इमाम का नाम नहीं पढ़ा। मैं इस बात को मानता हूँ कि तमाम तर रिलीजियस ऑफरिंग्स का मालिक आगा खान खुद है और जैसा मर्जी चाहे इस्तेमाल करता है। किसी भी गिनान या रिलीजियस खोजा बुक में ये दर्ज नहीं कि इन तमाम वाजबात पर इमाम के साथ साथ उनके खानदान वालों का भी हक हो। विटनेस नंबर 3, बंदे अली ने कहा कि हम जमात खानों में आने वाले तालिकों को चूमा करते हैं। मैं ये भी मानता हूं कि हजारों की तादाद में मुंबई के खोजे आगा खान को धनी कहकर पुकारते हैं। हम इमाम के साथ साथ उनके घर की औरतों को भी बीबी मुर्शिद कहते हैं।
विटनेस नंबर 4 दल्ला शिव जी। शिव जी ने कहा कि मुझे नहीं पता कि दुआ में हम 48 इमामों को पुकारते हैं। मेरे लिए सिर्फ एक ही मुर्शिद है जो कि अभी मौजूदा आगा खान है और मेरी तमाम तर रिलीजियस ऑफरिंग का मालिक वो वाहिद अकेला है। विटनेस नंबर 5 पीर मोहम्मद सानिया। पीर मोहम्मद ने कहा कि मैं सिर्फ 12 इमामों पर यकीन रखता हूँ, पर मैं ये भी मानता हूँ कि सुल्तान आगा खान ही इमाम है। मैंने आज तक दुआ में 48 इमाम सुल्तान आगा खान का नाम नहीं पढ़ा। विटनेस नंबर 6 है वर्से बना बॉय। वर्से ने कहा कि मैं अपने धर्म गुरु को अपनी कमाई का 11वां हिस्सा देता हूँ। मैं नहीं जानता कि मैं इसनाशारी हूँ, इस्माइली हूँ या मुसलमान, बल्कि मैं तो एक खोजा हूँ। विटनेस नंबर 7 लद्दा रहीम तुल्ला। लद्दा रहीम तुल्ला जो कि आगा खान का खादिम था बताता है कि वो अपनी तनख्वाहों का 10वां हिस्सा अपने इमाम और उनके खानदान वालों को देता है। टोटल 20 गवाहान को बुलाया गया जिनके बयानात से ये बात तो साबित हो गई थी कि ये अपने असल अकायद को नहीं जानते और अपनी पहचान खोजा के अलावा कुछ और नहीं मानते। आगा खान डिफेंस। आगा खान के वकील को अब ये साबित करना था कि तमाम तर रिलीजियस ऑफरिंग आगा खान के मुरीद सिर्फ आगा खान को ही देते हैं, जिस पर इनके खानदान के किसी भी फर्द का कोई हक नहीं। अब चंद पॉइंट्स आपके सामने लाते हैं जो कि आगा खान के वकील ने कोर्ट में जज के सामने पेश किए। आगा खान के वकील की तरफ से पहला सबूत, इस्माइली तकरीबात और इबादत का तरीका। पहला तरीका थाल सुफरा एग्जिबिट ए। आगा खान ने अपने दिफा में इस्माइली मजहबी इबादत थाल सुफरा का जिक्र किया और उसका सबूत पेश किया, जहां पर गिनान पढ़ने के बाद मुरीद अपने घर से बनाया हुआ मीठा या कच्चा पक्का हुआ खाना पेश करते हैं और फिर मुखी कामड़िया उनकी बोली लगाते हैं। सबसे महंगी बोली ही पहली मेहमानी बन जाती है, जिसके पैसे उसी वक्त ही अदा किए जाते हैं। पैसे देने वाला जोर से पुकारता है, ये हाजिर इमाम की मिल्कियत है। फिर मुखी पैसे देने वाले का हाथ पकड़कर हाथ जोड़ता है और कहता है कि अली अल्लाह नियत मुराद पूरी करे। इमाम की मेहमानी के बाद खोजा करबला की मिट्टी से मिला हुआ पानी पीता है जो कि नए चांद पर जमात खाने में दिया जाता है। इस मौके पर भी पैसे इमाम को ही दिए जाते हैं। नंबर 2 पंजे भाई एग्जिबिट बी। आगा खान के खास मुरीद जिनको पंजे भाई कहा जाता है मजलिस में आते हैं, 10 अवतार गिनान का 10वां चैप्टर पढ़ते हैं और आगा खान को नजराना पेश करते हैं। नंबर 3 दसवंत एग्जिबिट सी। आगा खान के वकील ने जमात खाने में रखे हुए एक चंदे के बॉक्स का जिक्र किया, जहां इस्माइली मुरीद अपनी कमाई का कुछ हिस्सा उस डब्बे में डायरेक्ट डालते हैं, जिस पर इमाम का हक होता है। बच्चे की पैदाइश पर इमाम को नजराना एग्जिबिट डी। आगा खान के वकील ने सबूत के तौर पर इस्माइली मुरीदों का ये तरीका भी बताया कि हर इस्माइली आगा खानी लड़के की पैदाइश पर अपनी कुल कमाई का दूसरा हिस्सा और लड़की की पैदाइश पर पहला हिस्सा इमाम को पेश करता है। 5वां सबूत मंडवानी दुआ ओमन कोरी एग्जिबिट ई। शादी के मौके पर उस जमाने के 8 रुपए ओमन कोरी या में और 8 रुपए मंडवानी की दुआ के लिए दुल्हन का बाप इमाम को अदा करता है। लड़की के घर वाले 2 रुपए मंडवानी की दुआ के देते हैं। जहां पर शादी होती है उसे नियत मुराद घर कहा जाता है। जिस घर में लड़के की शादी होती है वहां पर लड़की के दहेज में से 2 रुपए सालाना अदा करना होता है, जो कि इमाम का हक है। फौतगी के वक्त इमाम के लिए नजराना सबूत नंबर 6 एग्जिबिट एफ। मैयत के मौके पर इस्माइली मुखी कामड़िया 10 अवतार पढ़ते हैं। मरने वाले पर समर छांटा होता है, पैसे इमाम को अदा किए जाते हैं। दफन करने के बाद तमाम वाजिबात जमात खाने में अदा होते हैं।
आगा खान का ये मौकिफ था कि समर छांटा इस्माइली मुरीद के गुनाह माफ करने के लिए होते हैं, जिस पर सिर्फ इमाम का हक होता है, क्योंकि इमाम के अलावा खानदान का कोई भी फर्द मुरीद के गुनाह माफ नहीं कर सकता। 7 सीरनी एग्जिबिट जी। आगा खान के वकील का कहना था कि जब इमाम जमात खाने जाते हैं तो उनकी इस्माइली जमात उनके लिए हलवे और मिठाई रखती है, जिसको इमाम हाथ लगाते हैं। मुरीदीन इमाम के सामने पेश रखने के बाद वो हलवा खाते हैं। 8 चांदराती एग्जिबिट एच। हर एक चांदरात पर मुरीदीन से चांदराती के पैसे लिए जाते हैं। एग्जिबिट 9 मौला अली नोरोजो। एग्जिबिट आई। हर महीने के 7वें दिन इस्माइली फॉलोअर्स कुल 4 घंटे का रोज़ा रखते हैं, सुबह 6 बजे से सुबह 10 बजे तक का। इस मौके पर भी मुरीदीन से वाजबात लिए जाते हैं, जिस पर इमाम का हक होता है। 10 नामकरण एग्जिबिट जे। हाजिर इमाम हर इस्माइली बच्चे के नाम रखते हुए 2 रुपये लड़के के लिए और 1 रुपया लड़की का नाम रखने के लिए लेते हैं। सबूत 11 सरबंधी एग्जिबिट के। वकील का कहना था कि एक तरह की तकरीब होती है, जिसका मतलब है कि सर की कीमत, जिसके मुताबिक कोई भी मुरीद अपनी तमाम जायदाद इमाम के नाम कर देता है, लेकिन ये एक सख्त किस्म की कुर्बानी है। इसमें आसानी करने के लिए इमाम ने ये कंडीशन भी डाली है कि अगर वो मुरीद अपना तोहफा वापस लेना चाहे तो इमाम से दोबारा खरीद सकता है। आगा खान के वकील का अदालत में दूसरा सबूत। आगा खान का टाइटल और उनकी पोजीशन। वकील ने जज के सामने आगा खान की पोजीशंस और इन टाइटल्स को साबित करने के लिए दूसरे सबूत के तौर पर आगा खान को दिए हुए चंद नाम और टाइटल्स की लिस्ट फराहम की, जो कि कुछ इस तरह है। हाजिर इमाम यानी के प्रेजेंट इमाम, हाजिर जामे जो धनी यानी के प्रेजेंट होल्डर ऑफ द मेंट, हजरत मौलाना धनी यानी के प्रेजेंट लॉर्ड या दी ओनर, धनी सलामत दातार धनी यानी के मास्टर मे बी ही सेफ द गिवर, पीर सलामत दातार यानी के धनी पीर खुदावन या लॉर्ड, शापीर यानी के ग्रेट लॉर्ड, गुरपुर यानी के स्पिरिचुअल इंस्ट्रक्टर या पीशा एंड अदर्स। दुआ का सबूत। सुल्तान आगा खान एक बहुत बड़े चैलेंज का सामना कर रहे थे, जहां उनके खानदान वालों ने तमाम तर तारीखी और गवाहान की सूरत में ये साबित कर दिया था कि वो और उनका पूरा खानदान इंक्लूडिंग इमाम इसना अशारी शिया मसलक से ताल्लुक रखते हैं, और उसी बुनियाद पर इनको विरासत में भी इस्लामिक लॉ के मुताबिक हिस्सा मिलना चाहिए। सुल्तान आगा खान को अब बस इतना साबित करना था कि वो और उनके मुरीदीन दोनों ना तो शिया हैं ना तो सुन्नी, और इसी मकसद को पूरा करने के लिए आगा खान ने बेहद जल्दी में इस्माइली दुआ को गुजराती जबान में तब्दील करवाते हुए बड़ी चालाकी से उसमें ऐसे अल्फाज डलवाए जो कि इस्लामी नजरिया से बिल्कुल मुख्तलिफ थे। दुआ में पढ़े जाने वाले चंद अल्फाज, अपनी दुआ पढ़ो, अपनी दुआ पढ़ो, अपनी दुआ पढ़ो, खुदा आपको सलामत रखे, अपने खुदा का नाम ले लो, खुदावंद अली आपको ईमान और सलामती अता करें, ओ शाह मेरी शाम की दुआ कबूल कर, ए हमारे आका आगा सुल्तान मोहम्मद शाह। अगला सबूत, आप सजदा करें, इसी दुआ में से अल्फाज हैं, आप सजदा करें, अगर रात की नमाज हो तो कहो कि मेरी शाम और रात की दुआ, और सुबह की नमाज हो तो कहो कि मेरी शाम और सुबह की दुआ, फिर तस्बीह पढ़ें और सजदा दोहराएं और फिर पढ़ें, मैं अपने गुनाहों के लिए तौबा करता हूँ, मैं अपने गुनाहों के लिए तौबा करता हूँ, मैं तेरा गुनहगार खादिम हूँ,
मैं सर से पैर तक गुनेगार हूँ। ऐ शाह माफ करने वाले मुझे माफ कर दे। ऐ पीर मैं तेरा खादिम हूँ, दुआ करता हूँ। ऐ सच्चे शाह तू इसको कबूल कर। ये सब कहने के बाद दुआ के अल्फाज हैं कि सच्चा फरमान खुदा पाक का, खुदा का शुक्र है, खुदा की तारीफ है, खुदा के सिवा कोई खुदा नहीं, खुदा अजीम है, खुदा के सिवा कोई ताकत नहीं, जो आला अजीम मेहरबान बड़ाई वाला अजीम मकसद है, जो फारस में इंसानी शक्ल में 70 अबाव अजदाद से उतरा। मैं रिपीट करती हूँ कि जो फारस में इंसानी शक्ल में 70 अबाव अजदाद से उतरा, और कौन है वो 48वां इमाम। यही इमाम रूहानी सरदार 10वें नकलंकी अवतार यानी के हमारे आका सुल्तान मोहम्मद शाह दाता हैं। फिर आप सजदे में झुक जाते हैं। याद दहानी के लिए ऑडियंस को बताते चलें कि ये एग्जैक्ट वही अल्फाज हैं जो इस कोर्ट केस के दौरान आगा खान के वकील ने अपने सबूत में, अपने दिफा में ये अल्फाज पेश किए हैं। कि अगला जो सबूत आगा खान ने पेश किया वो था, फिर आप सजदे में झुक जाते हो और फिर दोहराते हो, हक शाह तू सच्चा है, विष्णु के अवतार शाह के जानशीन, सजदा तेरे नाम पर। आखिरी मिसाल विष्णु के अबाव अजदाद के नाम, अबू तालिब के जानशीन, हमारे शाह अली, हमारे मालिक शाह हुसैन, हमारे मालिक शाह जैनुल आबिदीन। उसे पहचानो मौजूदा इमाम मालिक आका सुल्तान मोहम्मद शाह दातार, बेशुमार करोड़ों मुरीदों का मालिक और दातार है। ऐ शाह तेरी मौजूदगी में मेरी दुआ कबूल करो, तेरी बदौलत दुआ कबूल होती है, हमारे आका सुल्तान मोहम्मद शाह। एग्जिबिट डी और एच को जब जज एच ग्लो ने देखा, जो कि इस्माइली गुजराती दुआ थी, जहां पर बड़े ही स्किलफुल यानी माहिराना तरीके से इस तसव्वुर को पेश किया गया था कि हजरत अली हिंदुओं के खुदा विष्णु भगवान के 10वें अवतार हैं। आगा खान के पैरोकारों को इराक के मुल्लाओं की नसीहत। आगा खान दुम यानी टू ने अपने शिया फौजों को बाकायदा मुहर्रम की रसूमात और शहादत हुसैन से मुतारिफ यानी इंट्रोड्यूस करवाया था, और उसी बिना पर सैकड़ों शिया ख्वाजा इस्माइली बाकायदगी से ज्यारत करबला को जाते थे। जब इस्लामिक सलाह को यानी इस्लामी नमाज को गुजराती दुआ से बदला गया, तब इराकी मुल्ला बहुत ज़्यादा सदमे में आ गए। जब उनको ये मालूम हुआ कि आगा खान 3 के मुरीद अब इस्लामिक सलाह को छोड़कर गुजराती दुआ पढ़ रहे हैं, इराकी मुल्लाज ने इस बात का शदीद रद्द अमल जाहिर करते हुए यहाँ तक कह दिया कि आगा खान ने इस्लाम के बुनियादी हुकुम की नाफरमानी करते हुए हजरत अली का नाम अपनी दुआ में अली सही अल्लाह में तब्दील कर दिया। इन मुल्लाओं ने आगा खान के फॉलोअर्स को नसीहतें करना शुरू कर दी कि अली की इबादत को या आगा खान की, वो एक बहुत बड़ा शिर्क है। इन मुल्लाओं ने ये भी अर्जी आगा खान को लिख भेजी कि आप अपने कलमाए शहादत में अली सही अल्लाह की जगह अली उन वली उल्लाह कर दें, जो कि आगा खान ने बड़े ही घमंड से ठुकरा दी। गिनान से सबूत, सुल्तान आगा खान के वकील ने दुआ के बाद फिर पीर सदरुद्दीन और पीर कबीरुद्दीन के लिखे हुए गिनानों के सबूत अदालत में पेश किए। इन गिनानों को देखने के बाद सर जोसेफ आर्नल्ड ने कहा कि इन गिनानों में मौजूद 10 चैप्टर अवतारों और उनके मुतालिक हैं, जबकि 9 चैप्टर में हिंदू गॉड विष्णु के अवतार के मुतालिक, जिसमें 10वें अवतार अली हैं। जस्टिस आर्नल्ड ने कहा कि मेरी राय में 10 अवतार जैसा एक्सपेक्टेशंस थी एक होशियार और चलाक दिमाग की पैदावार है, जिसका मकसद हिंदुओं को मोहम्मद के मजहब में तब्दील करना था। जहां गिनान लिखने वाले ने हिंदुओं के भगवानों के नाम को मोहम्मद से मिलाते हुए उनके दामाद अली तक पहुंचाया।
गोया के इस्माइली पीरों ने एक नया तरीका अख्तियार किया जहां पर मंदिर और मस्जिद एक करके उसको दीन में लाया गया। इसकी एक मिसाल ये है कि हिंदुस्तान में बसने वाले हिंदू कम्युनिटी के गुप्ती लोग हैं जिनको जिनके मुतालिक इसी एपिसोड के एंड में बताया जाएगा। इस पूरे कोर्ट केस के दौरान कई अजीबोगरीब बयान और सबूत सामने लाए गए, जिनमें से दो अहम गवाहान के बयान कुछ इस तरह हैं। पहला गवाह गुलाम हुसैन अलू मुराज स्पेशल टेस्टिमनी। गुलाम हुसैन अलू मिराज का कहना है कि वो आगा खान और उनके खानदान के अफराद को तोहफे दिया करते थे। रकम को आगा खान और उनके घर वालों के पैरों के सामने रखा जाता था। उसने बताया कि आगा खान के खानदान वालों को आगा खान के हाथ का बोसा लेते हुए देखा और मौजूदा आगा खान में और किसी आम सैयद में कोई फर्क नहीं, बल्कि हजारों सैयद ऐसे हैं जो खुद को फातिमा और फातिमा की औलाद कहते हैं। अलीशा और दुनिया के बाकी सैयदों की औलादों में कोई फर्क नहीं है, बल्कि मैं यकीन रखता हूं कि अलीशा और हसन अली इस्माइल की नस्ल से नहीं है। हसन अली के दौर में मुझे इस बात पर यकीन था कि वो बाकी सैयदों से बेहतर हैं। दूसरा करम अली हाजी बोगा। करम अली हाजी बोगा ने अपने बयान में बताया कि वो आगा खान के साथ साथ उनके खानदान वालों को भी मुकद्दस मानते हैं और वो उनके हाथों का बोसा लेते हैं। तफ्तीश पर उन्होंने बताया कि मैं खुद इसना अशारी जमात का सेक्रेटरी हूं और इस बात पर कुछ नहीं कहा जा सकता कि इस्माइलियों के नजरानों पर इमाम या उनके खानदान का कितना हक है। इन केस में वकीलों के बीच में डिस्कस होने वाले कुछ अहम पॉइंट्स। आगा खान 3 ने जस्टिस रसल के सामने अपना बयान लिखवाया कि आगा खान एक लकब नहीं बल्कि एक पैट नेम है जिसे उर्फ कहा जाता है, यानी प्यार से पुकारा जाने वाला नाम जिसे अंग्रेजी में पैट नेम या निक नेम कहा जाता है। इसका रेफरेंस है बॉम्बे लॉ रिपोर्ट 1908 वॉल्यूम 11 पेज नंबर 432। 1905 में आगा खान 3 ने खुलकर इस बात का भी इकरार किया कि वो और उनकी वालदा और उनके दीगर रिश्तेदार इसना अशारी हैं और वो खुद भी 3rd और 8th ज्यारत के मौके पर इराक में मौजूद थे। इसका भी रेफरेंस बॉम्बे लॉ रिपोर्टर के पेज नंबर 454 पर मौजूद है। 1906 में आगा खान ने खोजा जुस्ती यानी सरपंच को बरतरफ कर दिया। 1905 में हाजी बीबी केस के फौरन बाद आगा खान ने अपने खोजा बरादरी की कमेटियों को, जिनको जुस्ती कहा जाता था, शिया इमामी इस्माइली काउंसिल से रिप्लेस कर दिया। ख्वाजा जुस्ती के मुंतखब अरकान को मुखी और कामड़िया समेत कम्युनिटी मेंबर्स में तब्दील कर दिया गया और इनका इंतखाब खुद आगा खान ने किया। मतलब कि आगा खान ने इस्माइली काउंसिल पर पूरा अपना होल्ड हाथ में ले लिया था। आगा खान के मुरीदीन के बीच उलझन। कोर्ट केस से एक बात वाजे तौर पर सामने आई कि जज रसल के सामने हाजिर होने वाले खोजे वाजे तौर पर अपने आप को इस्माइली या इसना अशारी नहीं कह पा रहे थे, बल्कि शिया और सुन्नी ब्रांचेस के बुनियादी इख्तलाफात के मुतालिक जरा सी भी आगाही इनको नहीं दी गई। जैसा कि आगा खानी शिया इमामी इस्माइली के का ईमान है कि इनका इमाम हाजिर मौजूद आगा खान है, जबकि शिया इसना अशारी का ईमान है कि इनका इमाम गायब है और इनका आखिरी इमाम 12वां इमाम है, जो कि इस्माइलियों के अकीदे के हिसाब से बिल्कुल ही उलट है। बॉम्बे लॉ रिपोर्टर 1908 वॉल्यूम 11 पेज 438 से पेज 454 पर लिखा है कि कोर्ट में कुछ गवाहान के ऐसे बयानात शाया किए गए जिनसे जमात में पैदा होने वाली उलझन साफ जाहिर होती है। गवाह नंबर 1, जिसका नाम छुपाया गया, उसने आगा खान और उसकी फैमिली दोनों को अपना मुर्शिद कहा।
और एक बात पर अपना बयान खत्म किया कि वो खोजा है, ना कि इस्माइली या शिया इसनाशारी। गवाह नंबर दो, फजल बॉय जुमा बॉय लाल जी, इनके मुताबिक उन्होंने जज को ये बयान रिकॉर्ड करवाया कि खोजा और इसनाशारी में कोई भी फर्क नहीं, बल्कि खोजे भी 12 इमामों को मानते हैं। उसने ये भी लिखवाया कि आगा खान खुद भी इसनाशारी शिया हैं। तीसरे विटनेस नथुवीर जी, इन्होंने कहा कि ना मैं शिया हूं और ना मैं इसनाशारी हूं, बल्कि मैं ये भी नहीं कह सकता कि मैं शिया खोजा हूं, बल्कि वो समझ ही नहीं पा रहा था कि वो शिया इस्माइली है या शिया इसनाशारी और इसका क्या मतलब है। लेकिन उसने इस बात का एतराफ किया कि वो 12 इमामों को मानता है। चौथा विटनेस मोहम्मद नानजी, ये एक कमीशन एजेंट थे और अपना बिजनेस चलाते थे। इन्होंने ये बयान रिकॉर्ड करवाया कि वो तो खोजा शिया इस्माइली अकीदे को मानने वाले हैं, लेकिन जज के सवाल करने पर कि वो शिया इस्माइली का मतलब ही नहीं बता पाए, बल्कि इसरार करने पर उसने इस तरह का जवाब दिया जो खुद में एक बहुत बड़ा मजाक यानी जोक था। नानजी ने कहा कि शिया इस्माइली अकीदे के मुताबिक हजरत अली रजी अल्लाह नबी के जानशीन हैं और हजरत अली ने आज के आगा खान को इमाम बनाया। जज ने उससे फिर सवाल किया कि तुम खोजा हो या शिया इस्माइली अकीदे के मानने वाले। उसने जवाब दिया कि अगर खोजा वो है जो इमामत को मानते हैं और पीर सदर दीन की तालीमात के बाद आगा खान के हुक्म पर चलते हैं जो यहाँ हिंदुस्तान में आने के बाद इस्माइली कहलाए, तो हाँ मैं खोजा हूँ। गवाहों के बयान से जज को ये समझ आ चुका था कि आगा खान के फॉलोअर्स को अपने मजहबी अकायद के मुतालिक बहुत बड़ी कन्फ्यूजन है, और अब ये नागुजीर हो चुका था कि आगा खान को खुद कठेरे में बुलाकर उनके मजहब और मसलक के बारे में पूछा जाए, ताकि उनके मानने वालों के दिलों में जो कन्फ्यूजन है वो दूर कर दी जाए, जिसके बाद ही विरासत के कानून पर अमल दरामद करके इस केस का फैसला कर दिया जाए। आगा खान के मजहब का तायुन यानी कि क्रॉस एग्जामिनेशन ऑफ आगा खान्स फेथ। हाजी बीबी केस में आगा खान को क्रॉस एग्जामिन किया गया, यानी कि खास तौर पर उनको अपने मजहबी अकायद पर एज अ शिया मुस्लिम बुलाया गया। आगा खान की जरा से पहले जज ने हुक्म दिया कि अदालत में कमरे को खाली कर दिया जाए और जितने भी गवाह और मुद्दई बैठे थे उनको कमरे अदालत से बाहर ले जाया गया। जज रसल ने अपनी आगा खान से दोस्ती का सबूत देते हुए ये भी हुक्मनामा जारी कर दिया कि आगा खान के बयान को ना तो पब्लिश किया जाए और ना ही रिपोर्टर्स को बताया जाएगा। जज का ख्याल था कि आगा खान का बयान बॉम्बे में रहने वाले मुस्लिम कम्युनिटीज के बीच में इंतशार यानी एक्सट्रीमिज्म का सबब बनेगा। यहाँ भी कुछ बातें गौरतलब हैं कि आगा खान के वकील ने जितने भी सबूत आगा खान से क्रॉस एग्जामिनेशन से पहले जमा करवाए थे उससे जज रसल और जज एज ग्लो और बाकी मंडावी कमीशन के मेम्बरान को यह बात इस्टेब्लिश हो चुकी थी कि आगा खान के फॉलोअर्स इस्लाम को फॉलो नहीं करते बल्कि एक मुख्तलिफ मजहब के अकायद के मिक्सचर पर अमल पैरा हैं जिसमें मेनली हिंदुइज्म और इस्लाम शामिल थे। सवाल ये है कि जब मुरीदीन का अकीदा साबित हो चुका तो फिर उनके पेशवा आगा खान के अकीदे को फिर से जांचने की जरूरत क्यों पेश आई। इसके दो मतलब निकलते हैं। पहला, या तो आगा खान और उनके मुरीदीन दोनों के अकीदे अलग अलग हैं। दूसरा पॉइंट ये कि या तो आगा खान का कोई अकीदा वाजे ही नहीं और उसी को कंफर्म करने के लिए आगा खान को कमरे अदालत में बुलाया गया। ऑडियंस को इस बात पर भी सोचने का मौका देते हैं कि जज ने ऐसा स्टेटमेंट क्यों दिया कि आगा खान के बयान से मुस्लिम कम्युनिटीज में इंतशार पैदा हो सकता है, और आज तक क्यों आगा खान का वो बयान मंजरे आम पर नहीं लाया गया। हम आज भी यही सवाल करते हैं कि आगा खान का मजहब क्या है, क्या वो इस्माइली हैं और वो मुसलमान इस्माइलियों की तरह तीन वक्त की दुआ पढ़ते हैं, या फिर वो मुसलमान हैं और पांच वक्त की नमाज अदा करते हैं जिस तरह दीगर मुसलमान करते हैं। इनका जवाब शायद ही इसी कोर्ट केस के रिकॉर्ड में मौजूद हो और शायद उसको दीमक खा गई हो।
आगा खान और जज रसल के ताल्लुकात केस के दौरान। उस वक्त के अखबारात के मुताबिक ये बात बहुत आम कंट्रोवर्सी का शिकार हो गई थी कि आगा खान ने इस केस के दौरान ही अपने ताल्लुकात जज रसल से बढ़ा लिए थे, जबकि जज रसल ने दो बार डिनर आगा खान के साथ उनके प्राइवेट विला में किया और वही हुआ जिसका अंदेशा था। हाजी बीबी केस का टोटल फैसला आगा खान के हक में हुआ, जहां पर मुद्दईयों को भारी कीमत चुकानी पड़ी और कोर्ट से मायूस होकर खाली हाथ बाहर निकलना पड़ा। अभी बयान होने वाले कुछ केस के रिकॉर्ड से ये बात वाज़े तौर पर सामने आ जाती है कि जस्टिस रसल ने अपने फैसलों पर आगा खान को कितनी तरजीह दी थी। केस की शुरुआत में ही एक बहुत बड़ी हैरत की बात यह थी कि मुद्दईयों ने शुरू में ही बता दिया था कि जज रसल इस केस के लिए मुनासिब जज नहीं है क्योंकि वो आगा खान के दोस्त हैं, जबकि आपस में फोन कॉल्स पर इनका राब्ता भी रहता था। आमतौर पर मुद्दई की तरफ से ऐसी बात जानने पर फौरन ही जज को तब्दील करवा दिया जाता है, लेकिन आगा खान को बरतानवी हुकूमत से गहरा रिश्ता होने की वजह से मुद्दई की यह दरख्वास्त रद्द कर दी गई। लीगल डिसीजंस यानी कानूनी फैसला। जस्टिस सल ने पाया कि मुरीद अपनी तमाम माली कुर्बानियां इमाम को अपनी गहरी मोहब्बत और एहतराम की वजह से पेश करते हैं और उनका इमाम जिस तरह चाहे उसे इस्तेमाल कर सकता है। जस्टिस रसल ने यह पॉइंट भी रखवाया कि आगा खान सोम के खोजा पैरोकारों को शिया इमामी इस्माइली से ताबीर किया जाता है, जो ना तो सुन्नी है और ना शिया, बल्कि दोनों से मुख्तलिफ एक अलग ग्रोह। जस्टिस रसल ने इस बात पर भी जोर डाला कि सुल्तान आगा खान ने अपने खानदान के साथ जायदाद के मामले में किसी भी किस्म का धोखा नहीं किया। जज ने तमाम इल्जाम को बेबुनियाद पाते हुए केस को खारिज कर दिया। सामईन के लिए ये पॉइंट भी बताना जरूरी है कि इस पूरे केस के दौरान सुल्तान आगा खान जस्टिस रसल के साथ मुसलसल मिलते रहे और अपनी नवाजिशें बरकरार रखी। उस वक्त अखबारात में ये खबर भी आम थी कि सुल्तान आगा खान ने अपनी जायदाद को अपने खानदान वालों के दरमियान बांटने से बचाने के लिए उसका कुछ हिस्सा जस्टिस रसल की जेब में डाल दिया था। मुकदमे के बाद के असरात। आगा खान और उनके खानदान के बीच इस केस के बाद एक बात तो सामने आ गई कि अपने दादा की तमाम विरासत का वारिस अकेला सुल्तान मोहम्मद आगा खान को करार दिया गया। हाजी बीबी केस ने आगा खान के खोजा पैरोकारों की रिलीजियस आइडेंटिटी को शिया इमामी इस्माइली से ताबीर किया, जो ना तो सुन्नी थे ना तो इसनाशारी शिया, बल्कि दोनों से मुख्तलिफ एक अलग मजहब है। ये लेबल इनकी शनाख्त बना और वक्त गुजरने के साथ साथ खोजा के बहुत से तरीके तब्दील होकर हिंदू अकायद से मुतासिर होने लगे। मुतासिर होने के बाद एक अलग कम्युनिटी के तौर पर सामने आए। इस केस के दौरान आगा खान की जानिब से अपने पैरोकारों की असलियत बताते हुए ये बयान बहुत अहम है, क्योंकि उन्होंने ईरान, रूस, अफगानिस्तान, शाम और दीगर मुकामात पर अपने पैरोकारों की गिनती के अलावा ये बात भी नोट करवाई कि हिंदुस्तान और अफ्रीका में भी बहुत से गुप्ती हैं जो मुझ पर यकीन रखते हैं। मैं उन्हें शिया इमामी इस्माइली समझता हूँ, हालांकि वो जात पात से हिंदू हैं। जहां इमाम ने गुप्ती बरादरी को तस्लीम करते हुए ये भी बताया कि गुप्ती जमात तकिया पर अमल करते हैं और अपने अकायद को छुपाते हैं, ये ना तो खतना करवाते हैं और ना ही मुसलमानों की तरह इबादत करते हैं और अपने मुर्दों को जलाते हैं। उसके बावजूद भी वो आगा खान को अपना सच्चा धनी मानते हैं और अपनी मेहमानी आगा खान को रिट्स होटल में देने पेरिस तक पहुंच जाते हैं। ये तो था इस्माइली गुप्ती कम्युनिटीज के मुतालिक।
हाजी बेबी केस से हमने क्या जाना? कंक्लूजन। नंबर एक, विरासत को ना तो शिया और ना ही सुन्नी लॉ के मुताबिक तकसीम किया गया, बल्कि ऑन द रिकॉर्ड ये मौजूद है कि इसे हिंदू लॉ एक्ट के मुताबिक ही विरासत में तब्दील किया गया और उसी लॉ के हिसाब से, यानी हिंदू लॉ के हिसाब से विरासत की तकसीम हुई। आगा खान का अपना डिफेंस में वो तमाम तर सबूत पेश करना जिससे ये बात वाजे हो जाती है कि आगा खान और उसके फॉलोअर्स इस्लाम की दो मेन ब्रांचेज शिया और सुन्नी में से किसी एक को भी नहीं मानते। आगा खान का गुप्ती कम्युनिटी से नजराने और मेहमानियां कबूल करना, इसके बावजूद ये भी कि गुप्ती कम्युनिटी के मेंबर्स मुकम्मल तौर पर हिंदू रस्म व रिवाज से मुंसलिक हैं, इस बात की दलील है कि आगा खान को इनकी हिदायत से मतलब नहीं बल्कि इनके दिए हुए नजरानों से है। इस्माइली दुआ और गिनानों के सबूत से जो कि कोर्ट में पेश किए गए आगा खान के वकील की तरफ से, ये बात तो वाज़ह है कि आगा खान ने दुआ में अली को अल्लाह का रुतबा दिया, यानी अली सही अल्लाह के अल्फाज इस्माइली दुआ में डलवाए, जिससे अली का मकाम अल्लाह के बराबर किया और उसके बाद अली को विष्णु का दसवां अवतार बनाकर हिंदुओं के भगवान का मकाम अली के बराबर कर दिया और फिर बड़ी ही चलाकी से खुद को अली कह दिया। स्क्रीन पर आपके सामने मौजूद है इस्माइलिज्म का फॉर्मूला जो सुल्तान आगा खान ने अपने शातिर दिमाग से घड़ा और हाजी बीबी केस जीत गए। अली सही अल्लाह बराबर है अली और अल्लाह दोनों को मिलाकर। अली दसवें अवतार विष्णु के, यानी अली खुद हुए विष्णु और फिर आखिर में आगा खान ने खुद को अली कह दिया। इस तरह आगा खान इस्माइलियों का अल्लाह भी है और विष्णु भी। बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़े रहने के लिए। प्रोग्राम अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और आगे भी शेयर कीजिए। बड़ी मेहनत से ये लिखा हुआ प्रोग्राम बड़े टाइम के साथ लगा और आप तक इसको समराइज किया गया। उम्मीद है कि आपको अच्छे से आज के बाद हाजी बीबी केस के मुतालिक तमाम शवाहिद मिल गए और हमने आपको अच्छे से एक्सप्लेन भी किया। मज़ीद मालूमात के लिए हमसे राबता कर सकते हैं। अगले प्रोग्राम तक आप सबकी दुआओं के मुंतज़र रहेंगे। हमें अपनी दुआ में याद रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।